हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बॉडी साउंड के बारे में जानेंगे। छींक या छींक आना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं स्नीज। स्नीज जैसे मुझे बहुत ज़्यादा छींक आ रही है। आई एम स्नीजिंग ए लॉट। आई एम स्नीजिंग ए लॉट। नेक्स्ट है डकार या डकार आना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं बेल्च। बेल्च जैसे वह खाना खाने के बाद डकार लेता है। ही बेल्च आफ्टर ईटिंग द फूड। ही बेल्च आफ्टर ईटिंग द फूड। नेक्स्ट है खांसना या खांसी, इसको इंग्लिश में बोलते हैं कफ। कफ जैसे वह खांस रही है। सी इज कफिंग। सी इज कफिंग। नेक्स्ट है हिचकी या हिचकी आना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं हिकअप। हिकअप जैसे मुझे रोज हिचकी आती है। आई हिकअप एवरी डे। आई हिकअप एवरी डे। नेक्स्ट है जम्भाई या उबासी, इसको इंग्लिश में बोलते हैं यौन। यौन जैसे वह कक्षा में उबासी लेती है। सी यॉन्स ड्यूरिंग द क्लास। सी यॉन्स ड्यूरिंग द क्लास। नेक्स्ट खर्राटे या खर्राटे लेना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं स्नोर। स्नोर मैं खर्राटे ले रहा था। आई वाज स्नोरिंग। आई वाज स्नोरिंग। नेक्स्ट है फूंक या फूंक मारना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं ब्लो। ब्लो जैसे फूंक मारकर मोमबत्ती बुझा दो। ब्लो आउट द कैंडल। ब्लो आउट द कैंडल। नेक्स्ट है कराहना। कराहना को इंग्लिश में बोलते हैं ग्रोन। ग्रोन जैसे मैं दर्द से कराह रही थी। आई वाज ग्रोनिंग विथ द पेन। आई वाज ग्रोनिंग विथ द पेन। नेक्स्ट है दांत किटकिटाना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं ग्राइंड द टीथ। ग्राइंड द टीथ ऐसे मेरे दांत किटकिटा रहे थे। आई वाज ग्राइंडिंग द टीथ। आई वाज ग्राइंडिंग द टीथ। नेक्स्ट पाद या पाद करना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं फाट। फाट जैसे घर में पाद मत करो। डोंट फाट एट द होम। डोंट फाट एट द होम। नेक्स्ट है चुटकी बजाना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं स्नैप द फिंगर्स। स्नैप द फिंगर्स जैसे तुम्हें चुटकी नहीं बजानी चाहिए। यू शुड नॉट स्नैप द फिंगर्स। यू शुड नॉट स्नैप द फिंगर्स। नेक्स्ट है उंगली चटकाना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं क्रैकिंग द नकल्स। क्रैकिंग द नकल्स जैसे वह उंगलियां चटका रही है, इसको इंग्लिश में बोलेंगे सी इज क्रैकिंग द नकल्स। सी इज क्रैकिंग द नकल्स। मैं उंगलियां चटका रही हूँ, इसको इंग्लिश में आप कैसे बोलेंगे, इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।